www.attableeg.com, The Reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وقال عمار رضي الله تعالى عنه ثلاث من جمعهن فقد جمع الإيمان الإنصاف من نفسه وبذل السلام للعالم والإنفاق من الأقطار. بزرگوں بھائیوں دوستوں عزیزوں ہماری پردہ نشین مائیں بہنیں اور بیٹیاں اسلام کا دوسرا رکن نماز کے بعد زکات ہے. زکات ایک انتہائی اہم فریضہ ہے. قرآن کریم میں بے شمار جگہ پر نماز کے ساتھ زکات کا مسئلہ بیان کیا گیا. اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین اور متعدد آیتوں میں نماز کے ساتھ ایمان کے بعد نماز کے ساتھ زکات کے مسئلے کو ذکر کیا گیا. نماز ایک بدنی عبادت ہے اور زکات ایک مالی عبادت ہے. روزہ بدنی عبادت ہے اور حج یہ مالی اور بدنی دونوں عبادت ہے. پھر اسی کے ساتھ ساتھ نماز میں اللہ کا جلال بھی ہے جمال بھی ہے لیکن جلال کا غلبہ ہے. جمال کے مقابلے میں جلال زیادہ ہے. تمام عبادتوں میں اللہ کی صفت جلال بھی ہے اور اللہ کی صفت جمال بھی ہے لیکن کسی میں جلال کا غلبہ کسی میں جمال کا غلبہ. نماز میں اور زکات میں اللہ کی صفت جلال کا غلبہ ہے جمال کے مقابلے میں. جمال بھی ہے لیکن جلال کا غلبہ زیادہ ہے. نماز میں اتنا زبردست اللہ کی صفت جلال کا غلبہ ہے کہ نماز میں انسان کو باہر دیکھنے سے منع کیا گیا, بات کرنے سے منع کیا گیا, حتیٰ کہ اپنی ذاتی دعاؤں کو جو منقول من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا من القرآن نہ ہو, جو قرآن اور حدیث سے جو دعائیں منقول نہیں, اس طرح کی دعاؤں کے الفاظ بھی بولنے کو منع کیا گیا. تو انتہائی جلال تپک رہا ہے اللہ تعالیٰ کا. بلکہ روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو نماز میں اپنے سر کو آسمان کی طرف اٹھائے گا اللہ اس کے سر کو راسہ راس حمار گدھے کا سر بنا دے گا. اللہ حفاظت فرمائے. اسے دو مطلب ہے, یا تو واقعتاً گدھے کا سر ہو جائے گا یا دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ حمق اور بیوقوفی ڈال دے گا جیسے گدھے میں ہوتی ہے. تو انتہائی جلال اس میں تپک رہا ہے تعالی جل شانہ کا نماز کے اللہ اکبر سے لے کر نماز کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تک. حتیٰ کہ اگر کوئی اپنا سینہ پھیر دیتا ہے تو اس کی نماز ٹوٹ جاتی, اگر کہا لگا کر ہنستا ہے تو نماز بھی اور وضو بھی ٹوٹ گیا, اور اگر صرف ہنسا ہے تو اس صورت میں نماز ٹوٹ جاتی. اللہ ان چیزوں کو برداشت نہیں کرتا. حتیٰ کہ اگر کسی نے غلطی سے کلام کر لیا تو بھی نماز ٹوٹ جاتی. اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کسی طرح کے مسائل کو نماز میں برداشت نہیں کرتا. مکمل طور پر اللہ کی طرف توجہ ہونا چاہیے. اور پھر دوسری عبادت زکات ہے. زکات میں بھی اللہ کی صفت جلال کا غلبہ ہے, اگرچہ نماز میں بھی جمال ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
नमाज में मेरा बंदा मुझसे मांगता है मैं उसको अता करता हूँ, मेरा बंदा मेरी तारीफ करता है मैं इसका जवाब देता हूँ, वो मुझसे मुनाजात कर रहा है, वो मुझसे बातें कर रहा है, वो मेरी तरफ मुतवज्जे है, ये सब अल्लाह का जमाल है। लेकिन जमाल के मुकाबले में अल्लाह का जलाल ज्यादा है। और जलाल का आलम यह है कि नमाज को ईमान और कुफ्र के दरमियान हद फासिल करार दिया, और ये फरमाया कि जानबूझ कर नमाज का छोड़ने वाला जो है वो कुफ्र का अमल करता है। बाज़ उलमा ने तो फरमाया कि जानबूझ कर नमाज छोड़ी तो वो यकीनन काफिर हो गया। इमाम अहमद इब्ने अंबर रहमतुल्लाह अलैह तो यही फरमाते हैं कि वो काफिर हो गया, लेकिन दीगर उलमा फरमाते हैं कि उसने कुफ्र वाला अमल किया। जैसे काफिर लोग इस तरह नमाज नहीं पढ़ते, इसी तरह उसने भी कुफ्र वाला अमल किया। लेकिन ये तब है जबकि उसने नमाज छोड़ी है लेकिन नमाज के फर्जियत का कायल है, और अगर फर्जियत ही का मुनकिर है तब तो इस सूरत में तमाम उलमा फरमाते हैं कि इनकार फर्जियत की बुनियाद पर कुरान के एक नस का इनकार किया, ईमान से निकल गया। तो नमाज में जलाल भी है जमाल भी है, लेकिन जलाल का गलबा है। जकात में जलाल भी है जमाल भी है, लेकिन जलाल का गलबा है। इतना गलबा है, इतना गलबा है कि फरमाया कि जो आदमी जकात नहीं अदा करेगा, अल्लाह ताला फरमाते वल्लदीन यकनिजून अज़्ज़हब वल्फिज़्ज़त वला युन्फिकूनहा फीसबीलिल्लाह फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, उसको दर्दनाक अज़ाब की खबर सुना दे। रिवायतों में है कि उसके माल को गंजा सांप बनाकर उसके गले में डाल दिया जाए, और उसके अलावा भी बेशुमार वईदे हैं जो इंशाल्लाह कल की मजलिस में मैं अर्ज करूंगा इन वईदों के सिलसिले। तीसरी इबादत रोजा है। रोजा में जलाल भी है जमाल भी है, लेकिन जमाल का गलबा है। फरमाया कि भूल से खा लिया पी लिया रोजा नहीं टूटेगा, ये जमाल है। चाहे कितना ही खा ले कितना ही पी ले, लेकिन रोजा नहीं टूटेगा। फरमाया तूने मेरी नक्काली की है मैं अपने हाथों से सवाब अता करूंगा, ये उसका जमाल है। तो जलाल भी है जमाल भी है। जलाल ये है कि अगर कोई रोजे की हालत में गीबत करेगा तो इस सूरत में अल्लाह के नबी फरमाते हदीस कुदसी में कि अल्लाह कह रहा है उसको भूखे और प्यासे रहने के अलावा कुछ नहीं मिला, ये जलाल है। लेकिन उसके मुकाबले में जमाल का गलबा ज्यादा है। हज एक ऐसी इबादत है कि जिसमें जलाल भी है जमाल भी है, लेकिन जमाल का गलबा है, इसलिए कि हज तो सीरे से इश्क ही इश्क है। हज का मुकदमा रोजा है, रोजा इश्क की इब्तिदा है, और हज ये इश्क की इंतहा है। इसीलिए पहले रमजान आता है और जहां रमजान खत्म हुआ कि पहली शव्वाल से हज का महीना शुरू हो जाता है। मालूम होता है कि इश्क की इब्तिदा रमजान है, और दुनिया में जब कोई किसी की फासिक मोहब्बत में मुब्तला होता है तो इब्तिदान खाना पीना छोड़ देता है, उसके लिए खाना पीना तर्क कर देता है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो आगे बढ़कर उसके घर के चक्कर लगाता है, यहां तक कि वो अपने माशूक तक पहुंच जाता है। ठीक इसी तरह आप देख लीजिए कि रमजान में एक अल्लाह के खातिर बंदे ने अपने खाने पीने को छोड़ दिया, यहां तक कि अपनी शहवत को छोड़ दिया, और जब रमजान का महीना खत्म हुआ तो ये इश्क जो है ऊपर को उठा और इसके दिल में एक तमन्ना पैदा हुई कि मुझे उस मकान उस मकीन के मकान की जियारत करना चाहिए जिसके लिए मैंने खाना और पीना छोड़ा, और जिसके लिए मैंने जो है ये दीवाना बना हुआ हूं, मुझे उसके घर की जियारत करना चाहिए। वो अल्लाह के घर की जियारत के लिए अगर अल्लाह ताला ने उसको असबाब दिए हैं तो वो चल पड़ता है। तमन्ना हरेक के दिल में होती है, ये नहीं है कि रमजान के रोजे रखे तो तमन्ना हरेक के दिल में पैदा नहीं होती, तमन्ना हरेक के दिल में वहां जाने की होती है। फर्क इतना है कि कोई साहिब सबब होता है कोई साहिब सबब नहीं होता। जो साहिब सबब होता है वो अपने दिल की तस्कीन के लिए वहां पहुंच जाता है, और वो उस मकीन के मकान का तवाफ करता है, चक्कर लगाता है, और वो मीना और आरफा और मुजदलिफा में दौड़ता है और अपने रब को तलाश करता है, और बिलाखिर फिर काबतुल्लाह का तवाफ करके अल्लाह से कहता है कि अल्लाह तेरी जात वराउल वरा है, मैं तुझ तक नहीं पहुंच सकता लेकिन तेरे मकान तक जरूर पहुंच गया, ए अल्लाह तू तेरे मकान की जियारत ही से मेरी मगफिरत फरमा दे। अमुर वालत दियार दियार लैला उकब्बिलु दल जिदारा वदल जिदारा। लैला मजनू कह रहा है कि मैं जब लैला के मकान के करीब से गुजरता हूं तो उसके हर ईंट को बोसा देता हूं, ये सोच करके कि शायद यहां भी लैला का हाथ लगा होगा, यहां भी लैला का हाथ लगा होगा,
तो काबतुल्लाह तो वो है कि जिस पर हर वक्त अल्लाह की रहमतें उतरती हैं, उसको देखना भी बाई से सवाब है। बहरहाल ये चारों इबादत का खुलासा है कि हर एक में जलाल भी है जमाल भी है, लेकिन किसी में जलाल का गलबा है जमाल कम है, किसी में जमाल का गलबा है जलाल का गलबा कम है। हज नमाज और ज़कात इन दोनों में जलाल का गलबा है जमाल का मसला कम है, और इसके मुकाबले में रोजा और हज इसमें जमाल का गलबा ज्यादा है जलाल का कम है। हत्ता के हज में इतना जमाल है कि अरफा के मैदान से हाजी जब वापस होता है बशर्ते के इखलास के साथ उसने हज किया हो और रिया और नमूद जो है मतलूब ना हो, तो फिर इस सूरत में अल्लाह ताला उससे यूं कह देता है कि मेरे बंदे मैंने तुझे आज इस तरह माफ किया कवलदी कवलदत हूं जैसे उसकी माँ ने उसको उसकी माँ ने उसको आज जना हो, यानी पैदा होने वाले बच्चे का जब कोई गुनाह नहीं होता जब वो पैदा होता है इसी तरह मैंने भी तुझे साफ सुथरा कर दिया। लेकिन इससे एक मसला भी याद रखे कि ये यकीनन अल्लाह का ऐलान हज के ऊपर होता है लेकिन उससे हुकूकुल इबाद की माफी नहीं हो जाती। हाँ, हुकूकुल इबाद अदा करने में जो ताखीर हो गई उसको अल्लाह माफ कर देता है, बाकी हुकूकुल इबाद को तो अपनी जगह अदा करना ही होता है। ये नहीं हो सकता है कि हज पढ़ने से कर्ज माफ हो जाए जो किसी से लिया है या किसी की बुराई की है तो वो माफ हो जाए, ये नहीं हो सकता है। हाँ, अलबत्ता माफी में ताखीर हो गई या अदायगी में ताखीर हो गई हक ताला उस गुनाह को माफ कर देता है। तो बहरहाल ज़कात एक ऐसी इबादत है कि जिसको अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जगह जगह नमाज के साथ बयान फरमाया। मैंने अभी जो सूरह बकरा की इब्तिदाई आयत पढ़ी जिसमें हक ताला जल्लशान व मन वालहू ने फरमाया हुदल्लिल मुत्तकीन अल्लदीन युमिनून बिलगैब। मुत्तकी कौन है? ये कुरान मुत्तकियों के लिए हिदायत है, यानी अदना दर्जे का मुत्तकी मुराद ले लो जिसको मोमिन कहा जाता है। तो अब मोमिन के तो दरजात है, ये जितने आमाल करता जाएगा तकवा इतना ही बढ़ता चला जाएगा, तो ये कुरान रहनुमाई करता है इसलिए मुत्तकियों के लिए हिदायत का जरिया बनाया गया। ये मतलब नहीं है कि मुत्तकी है तो अब हिदायत की जरूरत ही क्या रही, मुत्तकी भी कदम कदम पर हिदायत का मोहताज है। ये हो नहीं सकता कि मुत्तकी बनने से हिदायत का मोहताज नहीं रहा, बल्कि बहुत सी मर्तबा मुत्तकियों को भी धोखा दे दिया जाता है शैतान की तरफ से। सैयदना अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की बात में लिखा है कि एक रात तहज्जुद पर रहे थे और अचानक बड़ी जोरों की रोशनी हुई और अंदर रोशनी के अंदर से आवाज आई, अब्दुल कादिर जीलानी तुमने बहुत इबादत कर ली, बहुत नमाजें पढ़ी, बहुत अल्लाह को याद किया, अब हम तुम पर से नमाज को माफ करार दे, नमाज तुम पर से माफ हो गई। थोड़ी देर के लिए अब्दुल कादिर जिलानी खामोश हो गए कि ये क्या मसला है, रोशनी और फिर उसके अंदर से आवाज। आपको तनब्बू हुआ कि भला मेरे नबी से नमाज माफ नहीं हुई तो मुझ पर से कैसे माफ हो सके। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस दिन वफात फरमाई उस दिन भी फजर की नमाज पढ़ी, बरजुल वफात में आपने बैठ कर नमाज पढ़ी। आप पर बेहोशी तारी हो गई तो बार बार पानी डलवाते हैं, होश में आते हैं और पूछते हैं क्या नमाज पढ़ ली, और फिर आपने बैठ कर नमाज पढ़ी। तो जब साहिब शरीयत से आखिरी वक्त तक नमाज माफ नहीं हुई तो भला उम्मती से माफ कैसे हो सकती। आपने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, शैतान तो मुझे धोखा दे रहा। फिर रोशनी हुई और आवाज आई कि अब्दुल कादिर तेरे इल्म ने तुझको बचा लिया। अब ये भी धोखे की बात थी, मैं और आप हम होते तो यकीनन अपने इल्म पर फख्र करते कि हाँ मेरे इल्म ने मुझको बचा। लेकिन अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह तक्वे के आला मरातिब पर थे। आपने फरमाया अहमद बेवकूफ मरदूद और शैतान, मेरे इल्म ने नहीं बचाया, मेरे अल्लाह ने बचाया, अब तआला जल्ला शानहू ने मुझे बचाया। ये है वो मुत्तकी जिनको इमामुल औलिया कहा जाता है, जिसको गौसे आजम कहा जाता है, इतना बड़ा वली कामिल, वो भी कह रहा है कि मेरे अल्लाह की मदद ना होती तो मैं बच नहीं सकता। मालूम होता है मुत्तकी भी कदम कदम पर अल्लाह का मोहताज है। तो हम सब मोहताज हैं हुदल्लिल मुत्तकी, ये कुरान हिदायत का जरिया है मुत्तकियों के लिए। अल्लदीन कौन मुत्तकी, जो बिन देखे ईमान लाते, वह यकीमुन सलाह, और जो नमाज को कायम करते हैं। वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून,
अल्लाह ने पहले ही पारे में हमारे दिमाग की इसलाह कर दी और खर्च करते हैं उस माल से जो हमने दिया है। अल्लाह कह रहा है जो हमने दिया है, वमिम्मा रज़क़नाहुम, जो हमने दिया है युन्फिकून, उसमें से खर्च करते हैं। अल्लज़ीन युमिनूना बिमा उन्ज़िल इलैक वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक, और उन मुत्तकियों की शान ये भी है कि वो कुरान पर भी ईमान रखते हैं, पहली किताबों पर भी ईमान रखते हैं कि अल्लाह तूने जो आसमानी किताबें उतारी उस पर हमारा ईमान। आगे फरमाया उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यही लोग अपने रब की तरफ से हिदायत पर हैं और यही लोग कामयाब हैं। इस आयत से एक मतलब ये निकलता है कि ईमान और ईमान के बाद अदायगी सलात व अदायगी ज़कात पर मुफ्लिहून का और हुदम का परवाना मिला है। मालूम होता है कि जो आदमी ईमान के बाद इन अमाल को नहीं करेगा, ईमान नहीं होगा, तब तो कोई मसला ही नहीं। और इसके साथ ये नमाज और ज़कात का मसला जो है, अगर इंसान उसको अदा नहीं करता है, ईमान जरूर है उसका, वो मां कबल किताबों पर भी ईमान लाया, कुरान पर भी ईमान लाया, यो मिनून बिल गैब भी है, लेकिन यकीमून असला नहीं है, व मिम्मा रज़क नाहुम नहीं है, तो इन सारी शक्लों में उलाइका अला हुदा मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून है। और जब इनमें से दो शक्लें नहीं पाई गई तो फिर अल्लाह की तरफ से मुफ्लिहून का सर्टिफिकेट उसको नहीं मिल सकता है। मालूम होता है कि नमाज की अदायगी जितनी मोहतम बिशान है, ज़कात की अदायगी भी इतनी ही मोहतम बिशान है। फिर ज़कात का माना भरना होता है, अरबी ग्रामर और अरबी अल्फाज के एतबार से ज़कात का माना भरना। ज़कात ज़रू अरबी में बोला जाता है जिसका मतलब होता है कि खेती बढ़ रही है। ज़कात को ज़कात इसीलिए कहा गया कि ज़कात देने की वजह से इंसान के माल में बढ़ोतरी होती, ज्यादती होती। बज़ाहिर तो हमें कम होता हुआ नजर आता है कि माल कम हो रहा है, लेकिन हकीकत यह है कि बातिनी तौर पर अल्लाह ताला बरकतों से नवाजता है। ज़कात का माना तहारत भी होता है, पाकीजगी भी होता है। ज़क्का युज़क्की तस्कियतन का माना पाक करना। और इंसान जब ज़कात निकालता है तो ज़कात निकालने की वजह से उसका जो मां बकाया माल है वो भी पाक हो जाता है और खुद उसका नफ्स भी गुनाहों से पाक हो जाता है। हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फतुल बारी में ये बात लिखी है कि खुद माल भी पाक, सिर्फ माल पाक नहीं हुआ बल्कि माल के पाक होने के साथ साथ इसका नफ्स और इसकी ज़ात भी पाक हो गई। क्यों? इसलिए कि जब इंसान ज़कात नहीं देता तो इस सूरत में वो रजील माल और खबीस माल उसके माल के साथ मिला हुआ है, इसलिए उसका माल तो पाक नहीं हुआ, लेकिन हकीकत यह है कि उसकी जात भी पाक नहीं हुई। वजह उसकी यह है कि वो जर परस्त है, पैसों का परस्तार है, तंग जर्फ है, तंग दिल है। हत्ता कि इसकी तंग जर्फी का आलम और तंग दिली का आलम यह हुआ कि रब्बे करीम के दिए हुए माल में से भी ये खर्च करने के लिए तैयार नहीं। वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, हमने जो दिया है उसमें से खर्च कर, तो अल्लाह के दिए हुए माल के अंदर भी से ये खर्च करने के लिए जब तैयार नहीं है तो इसका माना यह निकला कि इसकी तबीयत बुख्ल से भरी हुई है। तो बुख्ल का आना यह एक मर्ज है, बीमारी है, बातिनी बीमारी है, जिससे नबी अलैहिस्सलाम ने खुद पनाह मांगी है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कस्ल वल बुख्ल। अल्लाह के नबी ने पनाह मांगी बुख्ल से। सिद्दीक अकबर ने फरमाया बखीली से बढ़कर बीमारी कोई नहीं। कुरान करीम में तआला जल्ल शानहु ने एक जगह इरशाद फरमाया फअम्मा मन आता वत्तका वसद्दक बिल हुस्ना, फअम्मा मन आता, जिसने अल्लाह के रास्ते में खर्च किया और तकवा इख्तियार की, वसद्दक बिल हुस्ना, और आखिरत की तस्दीक की, फसरयस्सिरुहु लिल्युस्रा, हम उसके लिए रास्ते आसान कर देंगे जन्नत की। व अम्मा मन बखिला, यहां बुख्ल का लफ्ज इस्तेमाल किया गया आता के मुकाबले। मालूम होता है कि अल्लाह बातिनी मर्ज पर इशारा कर रहा है कि यह बहुत खतरनाक मर्ज है। इंसान की बखीली वो है जो ज़कात से माने बन जाती, जो सदकात से माने बनती है, जो अतियात से माने बनती है, हत्ता के जो अपने अहलो अयाल और अपने रिश्तेदार और अपने भाई बहन के मीरास से भी माने बनती है।
جو آدمی بخیل ہوتا ہے وہ میراث بھی نہیں دیتا. حتیٰ کہ بخل اتنی بدترین بیماری ہے کہ جس کی وجہ سے انسان اپنا مال تو دوسروں پر کم خرچ کرتا ہے لوگوں کا مال زیادہ لے لیتا ہے. تو وہ اما من بخیلا واستغنا اور بے نیاز بنا اپنے رب کریم سے کہ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں. وہ اما من بخیلا واستغنا وکذب بالحسنى آخرت کو جھٹلایا فسنیسرہ للعسرى ہم اس کے لیے معاملہ تنگی کا پیدا کر دیں گے. تو بخل ایک بدترین بیماری ہے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ جب انسان زکات ادا نہیں کرتا تو اس کا مال تو ناپاک رہا ہی لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کا نفس بھی ناپاک گندا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس میں بخل کی بیماری ہے اور اس سے برکت بیماری کوئی نہیں ہو سکتی ہے جس میں اس کا باطن جو ہے پھنسا ہوا ہے اس مرض میں مبتلا ہے. اس لیے نہ مال پاک ہوا نہ ذات پاک ہوئی. تو زکات کے ادا کرنے سے مال بھی پاک ہو جاتا ہے ذات بھی پاک ہوتی ہے اور زکات کے نہ ادا کرنے سے نہ مال پاک ہوتا ہے نہ اپنی ذات پاک ہوتی ہے. اور زکات تو ایک فرض چیز ہے جو تعالیٰ جل شانہ نے امت کے اوپر فرض فرمائی. پھر اس کے ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ زکات صرف اسی امت پر نہیں ہے زکات پہلی امتوں پر بھی تھی. قرآن کریم کی اگر آیات پر غور کریں آپ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں ہمیں قرآن کریم سے اس بات کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ زکات کے مسائل پہلے بھی تھے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کرنے کے بعد تعالیٰ جل شانہ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وجعلناہم ائمۃ یہدون بامرنا واوحینا الیہم فعل الخیرات واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ. فرمایا وجعلناہم ائمۃ یہدون ہم نے ابراہیم کی اولاد میں وہ ائمہ پیدا کیے جو ہمارے حکم کی طرف رہنمائی کرتے اور ہم نے ان کی طرف حکم کیا واوحینا الیہم فعل الخیرات اچھے کاموں کا واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ اور ہم نے ان کو حکم کیا نماز قائم کرو زکات ادا کرو. تو جیسے ہم سے پہلی شریعت میں نمازیں تھیں اسی طرح زکات کا مسئلہ بھی تھا. زکات صرف اس امت کے اندر نہیں آئی. اسی لیے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق قرآن کریم گفتگو کرتے ہوئے یوں کہتا ہے وکان یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیہ. اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے باب میں وکان یامر اہلہ اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتے تھے اور صرف نماز کا نہیں وزکاۃ اور زکات کا حکم دیتے تھے. وکان عند ربہ مرضیہ ہمارے بعض اقابل نے ترجمہ کیا اور اسماعیل اپنے رب کے نزدیک بڑے برگزیدہ تھے اور بعضوں نے اس کا ترجمہ کیا اور وہ ترجمہ مجھے بہت پیارا لگا وکان عند ربہ مرضیہ اور اسماعیل اپنے رب کے محبوب تھے. مرضیہ کا معنی پسندیدہ. تو اسماعیل اپنے رب کے محبوب تھے. ان کی محبوبیت کا عالم جیسے ان کے باپ اس ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے باپ میں نے اس سے پہلے مجلس میں گفتگو کی تھی کہ خلیل اس کو کہتے ہیں جو اللہ کے ہر امر کو مان لے اور اس پر کوئی اشکال نہ ہو کوئی کسی قسم کا اپنی طرف سے کلام نہ ہو. اسی لیے بچے کے ذبح کا حکم دیا تو اس کے لیے بھی تیار ہو گئے اور ماں اور بچے کو چھوڑنے کا حکم دیا اس کے لیے بھی تیار ہو گئے اور آگ میں ڈالے گئے آپ کو نمرود کی طرف سے اور جبریل آ کر کے آپ کو پوچھ رہے ہیں کہ کوئی ضرورت تو آپ نے فرمایا کہ مجھے جہاں ڈالا گیا ہے وہ ساری کائنات کا مالک مجھے دیکھ ہی رہا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ مسائل ہیں الولد سر للعبی بیٹا اپنے باپ کے نقش قدم پر ہوا کرتا ہے. بخاری شریف کی روایت میں ہے کہ ابراہیم علیہ اسماعیل الصلوۃ والسلام کی شادی ہو گئی تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام شادی میں نہیں تھے. ابراہیم تو اپنی جگہ فلسطین میں رہتے تھے یہ یہاں رہتے تھے جہاں بیت اللہ ہے. قبیلہ جرہم میں ان کی شادی ہو گئی تھی. حضرت حاجرہ نے ان کی شادی کرا دی تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لائے ملنے کے لیے تو گھر پہ پہنچے اور بیوی تھی پوچھا کہ اسماعیل کہاں ہے. کہا وہ گئے ہیں شکار کرنے کے لیے تاکہ کچھ شکاری جانور کا گوشت لے آئیں اور کچھ کھائیں گے. فرمایا اچھا زندگی کیسی چل رہی ہے. تو فرمایا کہ بہت ہی زیادہ تنگی کی زندگی ہے حالات کی زندگی ہے مصائب کی زندگی ہے یعنی کچھ شکایتیں کی اس طرح. وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ میرے خسر ہے
तो फरमाया कि अच्छा इस्माइल आए तो सलाम कह देना और इतना कह देना कि दरवाजे की चौखट बदल दे, ठीक नहीं। इस्माइल सलाम जब तशरीफ लाए तो जाहिर सी बात है जौहरी जौहरी को पहचानता है, नबी को नूर नबूवत मालूम हुआ कि इस मकान में नूर नबूवत। पूछा कोई आया था? फरमाया हाँ इस तरह के कोई बड़े मियां थे और हुलिया था उनका। तो अच्छा उन्होंने कुछ कहा? तो कहा उन्होंने आपको सलाम कहा और ये कहा कि दरवाजे की चौखट बदल दें। कहा तूने क्या कहा था सवाल पर? तो कहा मैंने ये जवाब दिया। तो कहा वो मेरे अब्बा थे और दरवाजे की चौखट से मतलब तू है और तेरी शिकायत अब्बा को पसंद नहीं आई इसलिए मुझे ये कह कर गए कि मैं तुझे तलाक दे दूं, इसलिए मैं तुझे तलाक दे दूं। आपने तलाक दे दी हालांकि अपने बाप से मुलाकात भी नहीं हुई, कोई हुज्जतबाजी भी नहीं कि अब्बा जी ये क्या आप मुझे कहकर चले गए, चलो मैं मिलने के लिए आपको, कोई हुज्जतबाजी। इसलिए कि अगर जी ये खलील नहीं है लेकिन खलील का बेटा जरूर है, तलाक दे दी अपने दी। इससे ये बात की तरफ इशारा मिला कि नबी के घराने की औला और औरतों को शिकायत मुनासिब नहीं होती, क्योंकि तुम जिस घराने की औरतें हो। यही वजह है कि जब साल भर का खर्चा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अज़वाजे मुतहरात से मांगा तो अल्लाह के नबी को नाराज किया गया और आपने एक महीने तक अपनी औरतों से बायकॉट कर लिया, कत ताल्लुक कर लिया, ईला कर लिया, ईला लुग़वी किया और दूसरे मकान पर तशरीफ ले गए। और एक महीने के बाद जब वापस घर पे आ रहे हैं तो अल्लाह ताला ने आयत उतारी, कहे पैगंबर आप अपनी बीवियों से कहिए इन कुन्तुन्न तुरीदन अलहयात अद्दुनिया वज़ीना तहा फतअलैन उमत्तिकुन्न वउसर्रिहकुन्न सराहन जमीला। अगर तुम दुनिया चाहती हो तो आओ मैं तुम्हें दुनिया दे दूं और मैं अच्छी तरह तुम्हें जुदा कर दूं। वइन कुन्तुन्न तुरीदन अल्लाह व रसूलहु वद्दारल आखिरत फइन्न अल्लाह अअद्दा लिल मुहसनात मिनकुन्न अजरन अज़ीमा। नबी के घराने की औरतों का मसला बहुत ऊंचा हुआ करता है। घराने नबूवत की औरतें आम औरतों की तरह नहीं होती। कुरान ने खुद कहा है कि पैगंबर आपकी बीवी आम औरतों की तरह नहीं है। दूसरी मर्तबा इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फिर आमद, फिर इस्माइल सलाम नहीं थे, दूसरी बीवी थी आपकी, पूछा कैसे गुजरान चल रहा है? इस्माइल कहां गए? कहा वो शिकार के लिए। गुजरान कैसे चल रहा है? फरमाया अच्छा है, अल्लाह का फजल है, चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाया इस्माइल आए तो सलाम कहना और उनके कह देना कि दरवाजे की चौखट अच्छी है। इस्माइल सलाम फिर घर में तशरीफ लाए, नूर नबूवत को देखा, फरमाया कोई आया था? फरमाया इस तरह के हुलिये के बरे मियां आए थे। फरमाया वो मेरे बाप थे। क्या कहा? फरमाया सलाम कहा और इस तरह कहकर गए। फरमाया कि तेरी तारीफ पर अब्बा जी खुश हुए और कहा कि इनको घर में रहने देना। खैर ये वाकया मुझे इस पर याद आया मेरे भाइयों कि हकीकत ये है कि ये तो ज़बी हैं लेकिन खलील का बेटा तो अपनी जगह है। तो वकान यामुरु अहलहु बिस्सलात वज़्ज़का, जिनकी जिंदगी इतनी वफादारी की हो कि जो अपने बाप को यूं कह दे बगैर पूछे के कि अब्बा जी इफ अलमातो मर, कर गुजरिए उस काम को जिसका आपको हुक्म दिया गया है, ज़बाह का आप देर न कीजिए, न ये पूछ रहे हैं कि अब्बा जी ये तो ख्वाब है, कैसे एतबार हो सकता है? भला ख्वाब पर कोई एतबार होता है? इससे पहले ज़बे इंसान का कभी मसला भी पेश नहीं आया और ये तो एक ख्वाब है, कोई हुज्जतबाजी नहीं। अपने बाप को कह रहे हैं फाल मातू मत सतजीद उन्हें इंशाअल्लाह मिन साबिरीन, उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप मुझे साबिरीन में से पाओगे, यानी मैं सबर करूंगा। और फिर मजीद ऊपर से फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल्जबीन, जिस शान से ज़बह का मसला पेश आया और जो कुरान में सूरह साफ़ात में इसका नक्शा खींचा है कि उनको उल्टा लिटा करके छुरी चलाना शुरू किया ताकि इब्राहिम को रहम ना आ जाए। ये खुद इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मुझे उल्टा लिटा दो। आप अंदाज लगाएं कि किस तरह अल्लाह के हुक्म पर फिदा है, भला जो इतना फिदा हो तो वकान इंद रब्बिही मर्ज़िया, अल्लाह क्यों नहीं कहेगा? वो पसंदीदा कैसे नहीं हो सकता है? इससे ये मालूम होता है कि कुरान की ये आयत बता रही है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत अगर तुम भी ऐसे बनोगे तो इस सूरत में इंशाअल्लाह ताला मर्ज़िया बनोगे, अल्लाह के पसंदीदा बंदे बनोगे। तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के मुतालिक भी कुरान करीम में जो मसला जिक्र किया गया, उन्होंने भी ज़कात का मसला अपने घर वालों को हुक्म दिया, वकान यामुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़का वकान इंद रब्बिही मर्ज़िया। इसी तरह
حضرت موسیٰ علیہ الصلات والسلام نے جب تعالی جل شانہ سے یہ دعا فرمائی کہ اللہ میری اور میری امت کی دنیا بھی بہتر بنا اور آخرت بھی بہتر بنا, تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے جو جواب دیا ہے وہ جواب قرآن کریم نے نقل کیا, وَقَانَ يَعْمُرُ www.attableek.com عذابی اسیب بھی ونشا ورحمتی وسعت کل شئی فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون عذابی اصیب بھی من اشا. یہ جواب ہے موسیٰ علیہ السلام کا جب یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا اور آخرت بہتر بن جائے, فرمایا میرا عذاب جس کو میں چاہوں گا پہنچ کر رہے گا, جہاں تک میری رحمت کا تعلق ہے وسیعت رحمت کل شے, میری رحمت تو بہت وسیع ہے تمام چیزوں سے, لیکن فسأكتبها یہ رحمت اس کے لیے لکھوں گا, فسأكتبها للذین یاتون الزکاۃ جو زکات ادا کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں اور جو زکات کے ادا کرنے والے ہیں انہی لوگوں کے ساتھ میری رحمت ہو سکتی ہے اور جو لوگ ایسے نہیں ہیں ان کو میری رحمت کبھی نہیں مل سکتی. فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ اور جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں بھی زکات کا تذکرہ ملتا ہے, لیکن اللہ نے یہ بھی کہہ دیا کہ میری رحمت اس کو ملے گی جو زکات کو ادا کرتے. فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ الزَّكَاةَ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنی اسرائیل کو بھی یہ کہا گیا کہ اگر زکات نہیں دو گے تو میری رحمت نہیں مل سکتی. صراحتاً قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ جل شانہ یہ فرما رہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی جب اللہ تعالیٰ ان کی بات کو نقل کرتے ہیں تو اس صورت میں قرآن کریم میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق نقل کیا گیا, وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وجعلنی مبارکاً اینما کنت, اللہ تعالیٰ نے مجھ کو متبرک بنایا, مبارک بنایا, برکتوں والا بنایا جہاں بھی میرا. واوصانی اور مجھ کو وصیت کی, بالصلاۃ والزکاۃ نماز کی اور زکات کی, واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ شریعت عیسوی میں زکات کا تذکرہ, شریعت موسوی میں زکات کا تذکرہ اور شریعت ابراہیمی میں زکات کا تذکرہ, حضرت اسماعیل کا اپنے گھر والوں کو زکات کا حکم دینا, یہ تمام کی تمام باتیں دلالت کر رہی ہے کہ شریعت من قبلنا میں, ماں قبل کی شریعتوں میں بھی زکات کا مسئلہ تھا. یہ بہت اہم مسئلہ ہے جس کو تعالیٰ جل شانہ نے ذکر فرمایا. اب یہ تو ماں قبل شریعت کا مسئلہ تھا, آئیے اس شریعت کے اندر. اللہ تعالیٰ جب قرآن کو شروع کر رہا ہے تو شروع ہی کے اندر فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, ہم نے جو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو, اور جب تم نماز پڑھو گے, ایمان لاؤ گے, خرچ کرو گے تو ہی اولئک علی ہدی من ربہم بنو گے, اللہ کی طرف سے ہدایت والے, اور تبھی جا کر تم کامیابی کا تمغہ ملے گا تمہیں, کامیابی کا سرٹیفکیٹ ملے گا. معلوم ہوتا ہے کہ ان میں سے کوئی بھی عمل تم نے ترک کر دیا تو ظاہر سی بات ہے کہ کامیابی کا تمغہ اور سرٹیفکیٹ تمہیں نہیں مل سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب خلافت شروع ہوئی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے اور جماعتیں مختلف بتواروں میں بٹ گئی, کچھ لوگوں کا حال یہ ہوا کہ وہ جھوٹے مدعیان نبوت کے تابع ہو گئے, اسود انسی, مسیلمۃ القذاب وغیرہ کے. کچھ لوگوں کا حال یہ ہوا کہ جو اپنے آبا و اجداد کے مذہب کی طرف چلے گئے, جو کچے ایمان کے لوگ, اور کچھ لوگ وہ تھے جنہوں نے زکات کا انکار کیا. اب یہ وہ لوگ تھے جو سیرے سے زکات کا انکار کرنے والے نہیں تھے لیکن بادشاہ کو دینے سے انکار کرنے والے تھے, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بادشاہ کو دینا یہ تو صرف قرآن کریم میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق فرمایا ان صلاۃ کا سکن اللہ, پیغمبر یہ لوگ جب زکات لے کر کے آئے, صدقہ لے کر کے آئے تو آپ ان کے لیے دعا فرمائیے, آپ کی دعا بھائی سے سکون ہوا کرتی ہے. تو یہ تو نبی علیہ السلام سے تب کا مسئلہ تھا, جب حضرت نہ رہے تو اب بادشاہ کو دینے کی کوئی ضرورت نہیں, امیر المؤمنین کو دینے کی ضرورت نہیں, ہم خود ادا کر دیں گے. ایسے موقع پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت نرم تھے,
आपने सख्ती के साथ मसला फरमाया और इरशाद फरमाया कि अगर नबी के जमाने में जकात के जानवर के साथ रस्सी देते थे और मुझे रस्सी भी नहीं देंगे तो मैं उनसे किताल करूंगा। या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाने में अगर बकरी का बच्चा देते थे और मुझे नहीं देंगे तो मैं उनसे किताल करूंगा। दोनों तरह के अल्फाज हैं, इकालत इनाकत, दोनों तरह के अल्फाज। अगर रस्सी नहीं देते ये मुबालगा पर महमूल है। मतलब यह है कि सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने सख्ती का मसला, और इसकी वजह यह है कि नबी अलैहिस्सलाम अभी तशरीफ ले गए और इस मसले में तसाहुल बरता गया, नरमी बरती गई, तो कहीं ऐसा ना हो कि इस्लाम का एक शौबा खत्म हो जाए, क्योंकि ये बहुत अहम शौबा है और ये इस्लाम का शौबा कहीं खत्म ना हो जाए आहिस्ता आहिस्ता। इसलिए आपने उनके हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खुद सिद्दीक अकबर से यह फरमाया कि हजरत आप जिनसे किताल करने को कह रहे हैं वो तो ला इलाहा इल्लल्लाह के कायल है, वो नमाज पढ़ते हैं, वो सब कुछ कर रहे हैं, फिर आप उनके साथ किताल का। तो हजरत सिद्दीक अकबर ने उमर से फरमाया कबल इस्लाम सख्त थे और इस्लाम के बाद नरम हो गए, और उस मौके पर आपने ये फरमाया कि अगर नबी अलैहिस्सलाम को रस्सी देते थे और मुझे रस्सी नहीं दे मैं उनसे किताल करूंगा। इकालत या अनाकत, बकरी का बच्चा अगर नबी के जमाने में देते थे और मुझे ज़कात में नहीं देंगे, हजरत उमर फरमाते हैं मुझे शरे सदर हो गया कि सिद्दीक अकबर की सख्ती अपनी जगह बिल्कुल बजा है। अगर आज नरमी की गई तो इब्तिदा है, कहीं इस्लाम का अहम शौबा खत्म ना हो जाए। बहरहाल इस उम्मत के सामने भी अब तआला जल्ला शानू ने कुरान करीम में जगह जगह इस मसले को जिक्र फरमाया और ये कहा अकीमुस्सलात व आतुस्सका, अकीमुस्सलात व आतुस्सका, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। बल्कि इस उम्मत को ये कहा गया इन्नमा वलीयकुमुल्लाह व रसूलहु वल्लदीना आमनुल्लदीना युकीमुनस्सलात व युतूनज़्ज़का। अल्लाह के दोस्त वो हैं, सुनो इस आयत में अल्लाह के दोस्त वो हैं और रसूल के दोस्त वो हैं और मोमिन के दोस्त वो हैं जो नमाज कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं। मालूम होता है कि जो इन फराइज को अदा करते वो अल्लाह के दोस्त हैं और जो इन फराइज को अदा नहीं करते वो अल्लाह के दोस्त नहीं हो सकते, और जब दोस्त नहीं हो सकते तो फिर अल्लाह के दुश्मन हुए, और जब दुश्मन हुए तो अल्लाह की रहमत नहीं उतरेगी, गजब उतरेगा। इसीलिए अल्लाह इसी आयत में आगे फरमाते वमन यतवल्लल्लाह व रसूलहु फइन्न हिज़्बल्लाह हुमुल ग़ालिबून। जो अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी करता है, बगावत करता है और इन फराइज को अदा नहीं करता, वो ये ना समझे कि हम कामयाब हो जाएंगे। अल्लाह ही की जमात जो नमाज और ज़कात को अदा करने वाली है वही कामयाब। इतना जबरदस्त अल्टीमेटम है इस आयत के अंदर कि हमारे दिलों को हिला देता। अल्लाह कहता है हम उन्हीं के दोस्त बनेंगे, मेरा रसूल उन्हीं का दोस्त बनेगा, मोमिनीन उन्हीं के दोस्त बनेंगे जो युकीमून अस्सलात व युतून अस्सका, ईमान के बाद नमाज और ज़कात। मालूम होता है कि अगर ये नहीं है तो इस सूरत में अल्लाह दोस्त नहीं हो सकता, और जब दोस्त नहीं होगा तो आज मुसलमानों का हाल देख लो। मैं इंशाल्लाह कल की मजलिस में एक बात अर्ज करूंगा, आप देख लें कि कितने लोग हैं जो हिसाब से ज़कात अदा करते। जाहिर सी बात है कि रहमत खुदावंदी कहां उतरेगी, गजब खुदावंदी उतरेगी, अल्लाह का गजब उतरेगा इस आयत को मद्देनजर रखते हुए तो बहुत सख्त है। इसीलिए एक जगह अल्लाह ताला ने कुरान करीम में लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल अल-मशरिक वल-मग़रिब वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाहि वल-यौमिल-आखिर वल-मलाइकति वल-किताबि वन-नबिय्यीन वआता अल-माल अला हुब्बिही ज़विल क़ुर्बा वल-यतामा वल-मसाकीन वब्नस-सबील वस-साइलीन वफिर-रिक़ाब वअक़ामिस-सलाति वआतिज़-ज़कात वल-मुफून बिअहदिहिम इज़ा आहदू والصابرين في البأساء والضراء। ये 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 इस आयत में क्या बयान किया, जब किबले को बदला गया और बैतुल मुकद्दस से बैतुल्लाह की तरफ किबला बनाया गया, तो उस वक्त के कुछ लोगों ने इश्काल किया कि ये कैसा मजहब है, कल को बैतुल मुकद्दस था और अब बैतुल्लाह, ये बार बार चेंजिंग क्यों हो रहा है। अल्लाह ने इसका जवाब दिया कि मुंह करना किबला की तरफ या बैतुल मुकद्दस की तरफ ये कोई अहम मसला नहीं है। लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल अल-मशरिक वल-मग़रिब, चाहे मशरिक की तरफ चाहे मगरिब की तरफ, अल्लाह का जहां हुक्म मिल जाए कर लो,
इसलिए कि हकीकत तो ये है कि फाई नमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, तुम जिस तरफ भी मुंह करोगे अल्लाह की जात तो मौजूद है। ये किबला इसलिए बनाया गया है ताकि आपसी इख्तिलाफ न हो और सारे लोग एक तवज्जो से खड़े रहे, इसलिए किबला बनाया गया। वरना फाई नमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, हर तरफ अल्लाह ताला तो मौजूद है, इसीलिए जंगल में चले गए और किबला नहीं मालूम हो रहा है। तो फुकहा ने लिखा है कि तहर्री करो, सोचो और तुम्हारा दिल गवाही दे दे, उस तरफ खड़े हो जाओ और नमाज पढ़ लो। कहा बहुत मुमकिन है कि मेरे दिल ने गवाही दी और वो किबला न हो, तो फ़ाइनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, अल्लाह ताला उस तरफ मौजूद है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये तो अल्लाह का हुक्म है, चाहे बैतुल मुकद्दस को किबला बनाओ, बैतुल्लाह को किबला बनाओ, ये कोई अहम मसला नहीं है कि इस पर झगड़ा जाए और इस पर जो है इख्तलाफ किया जाए। असल तो ईमान है, और वो ईमान क्या है उसको आगे बयान किया कि अल्लाह पर ईमान, कयामत पर ईमान वगैरह वगैरह, और फिर अला हुब्बिहि दबिल कुर्बा वल यतामा, रिश्तेदारों को पर माल खर्च किया जाए, यतामा पर, मसाकीन पर, मुसाफिरों के ऊपर, कैदियों के ऊपर, गुलाम छुड़ाने के ऊपर, और ज़कात को अदा करो, वल मौफून बि अहदी मिदा आहदु, और अपने वादों को पूरा करो जो तुमने किया है, वस्साबिरीन फिल बासा वल्लाह। ये सारे अहकाम जो है बड़े जबरदस्त है। इस आयत के अंदर खास तौर पर खर्च करने की तरफ बहुत ज्यादा तवज्जो दिलाई गई, उसके अलावा भी बेशुमार आयतें इस उम्मत के लिए अल्लाह ताला ने जो अहकाम बयान फरमाए हैं ज़कात के बाद में, वो बहुत ही अहम। एक जगह फरमाया कि देखो अपने पसंदीदा माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, ये भी एक बहुत अहम मसला है कि पसंदीदा माल, लन तनालुल बिर्र हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून वमा तुन्फिकु मिन शैइन फइन्नल्लाह बिही अलीम। हरगिज़ तुम भलाई को नहीं पहुंच सकते, हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून, जो तुम्हारी महबूब चीज, जब तक के अल्लाह के रास्ते में खर्च ना। हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह तआला ने जब यह आयत उतरी तो दौरे दौरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर, फरमाया या रसूलल्लाह, अल्लाह तो महबूब चीज मांग रहा है, और ये बैरहा बाग जो है मस्जिद नबवी से बिल्कुल करीब था, नबी अलैहिस्सलाम उसमें तशरीफ ले जाते थे रोज, बहुत अच्छी अच्छी खजूरें थी, कई दरख्त थे उसमें, और मीठे पानी का चश्मा था, हजरत उस पानी को नौश फरमाते, और सीटी से करीब जितनी जमीन होती है उसकी कीमत वैल्यू इतनी ही ज्यादा होती है। तो कितना प्यारा वो बाग था जो बिल्कुल मस्जिद नबवी से करीब, और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ भी ले जा रहे। फरमाया इससे ज्यादा पसंदीदा बाग और पसंदीदा माल मेरे नजदीक कोई नहीं है, या रसूलल्लाह अल्लाह जब महबूब चीज को मांगता है तो मैं ये दे रहा हूं, मिम्मा तुहिब्बून को मांग रहा है तो मैं ये दे रहा हूं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ज़ालिक मालुन राय वफी रिवायत राबे, बहुत उमदा माल है, बहुत उमदा माल है, बहुत अच्छा माल है, बहुत नफा देने वाला माल। फिर आपने फरमाया कि मुझे देने के बजाय अपने रिश्तेदारों को दे दो, उन पर वक्फ कर दो, उन पर खर्च कर दो, उन पर सदका कर। हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जरा भी सोचे बगैर अपने रिश्तेदारों पर उस बात को खर्च कर दिया, सदका कर दिया। अल्लाह महबूब चीज हमसे मांगते, हमें चाहिए कि जब अल्लाह के रास्ते में दे तो गिरी पड़ी चीज न दे। मेरे बेटे के लिए मैं आला चीज खरीदता हूं और अल्लाह के लिए मैं गिरी पड़ी चीज दू, क्या मेरा रब मेरे बेटे से भी ज्यादा गिरा पड़ा हो गया? मेरा बेटा बढ़िया से बढ़िया चीज मांग रहा है, मैं उसे दे रहा हूं, और अल्लाह के रास्ते में हम गिरी पड़ी चीज दे। बहुत से लोगों की आदत होती है बिगड़ा हुआ खाना देते, फते पुराने कपड़े देते, जिसकी कोई हैसियत नहीं होती। बहुत से लोग ज़कात के मसाइल में हीले करके न देने की चीजें खर्च करते, ऐसा न करें, ऐसा न करें। इन्नमा वलीयकुम अल्लाह व रसूलहु वल्लदीन आमनू वल्लदीन युकीमून अस्सलाह वाली आयत पर बहुत गौर करें। अगर अल्लाह की दोस्ती चाहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोस्ती चाहते हैं, मोमिनीन सालिहीन की दोस्ती चाहते हैं, तो युकीमून अस्सलाह व युतून अस्सलाह, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो, अल्लाह की दोस्ती मिलेगी। तो अल्लाह महबूब चीज को मांगता है, प्यारी चीज को मांगता है। हमें चाहिए कि अब अल्लाह के रास्ते में अच्छी चीज गरीबों को दे। हत्ता के कुरान करीम की आयत से यह भी मालूम होता है कि
कि चाहे किसी ने तुम्हारे साथ गलत मामला किया, तुम्हें पत्थर मारा, तुम्हें जलील किया, तुम्हारे दिल के टुकड़े टुकड़े कर दिए, तुम्हारा फजेता कर दिया, तुम्हारी दुश्मनी में कोई कमी न रखी, लेकिन उसके बावजूद अगर उस पर हालात आ रहे तो आप उसके हालात में उसका तआवुन करें, उसकी मदद करें। आप उसको कपड़े पहनाए अगर नहीं है, आप उसको खाना खिलाए अगर उसके पास नहीं। और कुरान कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, वलायात अलुल फजल मिनकुम वसात अयुतु उलिल कुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह अला तुहिब्बून अन यगफिर अल्लाह लकुम अल्लाह गफूरुर रहीम। यह आयत कब उतरी? आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा पर जब इल्जाम लगा, जिना था, बदतरीन इल्जाम था, घराने नबुव्वत पर इल्जाम, गोया के नबुव्वत पर इल्जाम था, ये लफ्ज बोलते हुए भी जबान लड़खड़ाती। ऐसे मौके पर कुछ बोले वाले सहाबा भी उन मुनाफिकों की बातों में आ गए। उनमें एक सहाबी हजरत मिस्ता इब्ने उसासा रजी अल्लाह तआला, बदरी सहाबी, बहुत बड़े सहाबी और सिद्दीक अकबर की खाला के बेटे होते, और चूंकि वो गरीब थे तो सिद्दीक अकबर उनका तआवुन करते थे, उनकी मदद करते थे। जब हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के मसले में वो भी आ गए, उन्होंने भी इस तरह की बातें की, और जब कुरान ने वजाहत कर दी, सफाई कर दी, बरात कर दी, तो मैं और आप हम अंदाजा लगाए कि मेरी बीवी पर या मेरी बेटी पर कोई इल्जाम लगाए तो मैं उसके साथ क्या मामला करूंगा। आप खुद सोचें क्या मामला, अबू बकर के दिल के टुकड़े टुकड़े हो चुके होंगे, इसलिए कि ये कोई आम औरत पर इल्जाम नहीं है, घराने नबुव्वत की औरत पर इल्जाम है। सिद्दीक अकबर के दिल के पारे पारे हो चुके हो। आपने फरमाया कि मैं आइंदा मिस्ता की मदद नहीं करूंगा, रोक लिया आपने। आपका यह इरादा है कि मैं मदद नहीं करूंगा, और अल्लाह आयत उतार रहा है वला यातली उलुल फजल मिनकुम। लेकिन इस आयत पर गौर फरमाएं, सिद्दीक की मनकबत भी साबित होती है कि अल्लाह खालिक कायनात उलुल फजल कह रहा है अबू बकर को, वला यातली उलुल फजल मिनकुम, अहले फजलो कमाल को चाहिए, वला यातली उलुल फजल मिनकुम वसअत, और वसअत वालों कि जो अपने रिश्तेदारों को देते हैं उसे बंद न करें। अयूं तो उलिल कुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह, जो दे रहे वो देते रहो। अला तुहिब्बून अन यगफिर अल्लाह लकुम, क्या तुम ये पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हारी मगफिरत करे? अल्लाह बड़ी मगफिरत करने वाला है। जैसे ही आयत नबी अलैहिस्सलाम तिलावत फरमा रहे कि सिद्दीक अकबर ने फरमाया, जी मैं चाहता हूं अल्लाह की मगफिरत को, और आइंदा मैं मिस्ता को देने से कभी बंद नहीं करूंगा। इस आयत से पता चलता है कि किसी दुश्मन ने तुम्हारे साथ गलत मामला किया और तुम्हारे दिल के पारे पारे और टुकड़े टुकड़े कर दिए, तुम्हें जलील कर दिया, लेकिन वो जब जरूरत में फंस जाता है और मसाइब उस पर आ जाते हैं और हालात उस पर आ जाते हैं, तो ऐसी सूरत में हम अपने ज़कात को, अपने सदकात को रोकने वाले न बने, उस पर भी खर्च कर। अगर वो तंगदस्त हो गया उसे कपड़ा पहना, अगर वो जरूरतमंद है तो उसको खाना खिलाए। हजरत अम्मार रदी अल्लाह तआला अन्हु का कौल मैंने इसीलिए पढ़ा, हजरत अम्मार रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते, सलासुन मन जमाअहुन्न फीह जमा अल ईमान, तीन खसलतें ऐसी है, ये इमाम बुखारी रदी अल्लाह तआला अन्हु ने बुखारी शरीफ किताब अल ईमान में बाब इफ्शाए सलाम के अंदर इसको जिक्र किया, काल अम्मार कहकर। लेकिन मुसन्नफ अब्दुल रज़्ज़ाक में इस रिवायत को मरफूअन अन रसूलिल्लाह नकल किया, अगरचे बाज लोगों ने इसके सनद पर कलाम किया, लेकिन मुहद्दिस जलील हाफिज इब्न हजर अस्कलानी फरमाते रहमतुल्लाहि अलैह कि हजरत अम्मार जो बात फरमा रहे वो अकली बात नहीं है, मालूम होता है कि ये यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी, हुजूर से सुनकर बयान फरमा, जिसमें तीन खसलतें जमा हो गई, उसमें ईमान जमा हो गया, ईमानी हलावत आ गई, ईमानी नूर आ गया। उसमें सबसे पहली चीज क्या है? फरमाया सबसे पहली चीज
अल इंसाफ मिन नफ्सी, अपनी तरफ से इंसाफ करना। ये जुमला ऐसा है कि इसके अगर वजाहत और शरह की जाए तो एक लंबा वक्त दरकार है। अपनी तरफ से इंसाफ का मतलब यह है कि किसी पर जुल्म ना करो, लोगों के हकूक दो। इजमाली खुलासा यह है, युहिब्बुल अखीही मा युहिब्बुल नफ्सी, जो अपने लिए पसंद करो वो दूसरों के लिए पसंद करो। ये है इंसाफ मिन नफ्सी। अपनी तरफ से इंसाफ देने का मतलब, जैसे मैं जलील होना नहीं चाहता किसी को भी जलील न करूं, जैसे मैं गुर्बत को पसंद नहीं करता किसी के बाप में गुर्बत क्यों पसंद करूं, जैसे मैं इल्म चाहता दूसरों के बाप में भी इल्म चाहूं, जैसे मैं अपनी औलाद के बाप में चाहता हूं कि मेरी औलाद नेक साले मुत्तकी परहेजगार बने, मैं दूसरों की औलाद के बाप में भी यही चाहूं, जैसे मैं चाहूं कि मेरा घर बरकतों से रहमतों से आबाद रहे, मैं दूसरों के घर के बाप में भी यही सोचूं कि उसका घर भी आबाद रहे। अल इंसाफ मिन नफ्स। और दूसरा जुमला, व बदलु सलाम लिल आलम। अगरचे बाद मुहद्दिसीन ने यहां सलाम से अस्सलाम अलैकुम मुराद दिया कि पूरे आलम में सलाम को फैलाओ, लेकिन इस सूरत में मोमिनीन मुराद होंगे, इसलिए कि सलाम मोमिनीन को होता। लेकिन बहुत सारे मुहद्दिसीन ने व बदलु सलाम लिल आलम का माना सलामती लिया, सलाम अलैकुम नहीं। फरमाया नबी ये बताना चाहते हैं कि सारी दुनिया के लिए सलामती चाहो, चाहे वो मोमिन हो या गैर मोमिन, दोस्त हो या दुश्मन हो, अपना हो या पराया हो, अमीर हो या गरीब हो, पूरी दुनिया में रहने वालों के लिए सलामती को चाहो। ये न सोचो कि हम आबाद रहे मुसलमान और दूसरे मजाहिब के लोग बर्बाद हो जाए, ये न सोचो। अल्लाह सबको सलामती अता फरमाए, सबको आफियत अता फरमाए, सबको सेहत अता फरमाए। वह बदल सलाम लिल आलम। और इसकी ताईद कुरान करीम की आयत से होती है, वह इन जनाहु लिस्सिल्म फजनहलहा। यहां सलामती का माना है, अगर वो लोग सलामती के लिए झुक रहे हैं तो तुम भी झुक जाओ। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, हालांकि वो झुकने वाले वो मोमिन नहीं है, गैर मोमिन है, लेकिन नबी को हुक्म दिया कि अगर वो सलामती मांग रहे हैं तो तुम भी उनके साथ सलामती का मामला करो। तो हम तो वो उम्मत है कि जिस उम्मत को सारे आलम के लिए सलामती की दुआ करने वाला बनाकर भेजा गया है, हम सारे आलम के लिए सलामती मांगेंगे। ए अल्लाह, सारे आलम को सलामती अता फरमा, सबको आफियत अता फरमा, सबको तेरे मुखलिस बंदे बना दे, सबको तेरे चहीते बंदे बना दे, और सबको इबादत गुजार बना दे, तौहीद परस्त बना दे, और सबको बीमारियों से, भूख से, परेशानियों से, हालात से, मसाइब से अल्लाह सबको नजात अता फरमा। वबदल सलाम लिल आलम वल इंफाक मिन अल अक्ताब। ये है बात, तंगदस्ती के बावजूद खर्च करना। ये जुमला बहुत कुछ चाह रहा है, तंगदस्ती के बावजूद खर्च करना। इस जुमले में इशारा किया गया कि यहां ज़कात मुराद नहीं है, बल्कि इंसान के पास जितना माल हो अपने थोड़े में से थोड़ा अल्लाह को दे। वल इंफाक मिन अल अक्ताब, अपनी तंगदस्ती के बावजूद अल्लाह के रास्ते में देना, खर्च करना। इसीलिए किताब ज़कात में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक और बात नकल फरमाई और फरमाया कि जो इंसान अपने थोड़े में से थोड़ा देता है, हकीकत यह है कि उसका हाल यह है, मुझे अल्फाज इस वक्त जहन में नहीं आ रहे जो इमाम बुखारी रजी अल्लाह तआला ने नकल फरमाए, खुलासा उसका यह है कि मुकिल और किल्लत के बावजूद जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करेगा अल्लाह ताला उसको ज्यादा सवाब अता फरमाए। हमारे हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह उस हदीस शरीफ की शरह करते हुए यूं फरमाते हैं कि एक आदमी 100 रुपए में से 10 रुपए दे रहा और एक आदमी 1000 रुपए में से 10 रुपए दे रहा है, दिए तो दोनों ने बराबर, इसने भी 10 दिए उसने भी 10, दोनों ने बराबर दी, लेकिन 100 में से 10 देने वाले का सवाब ज्यादा होगा, इसलिए कि उसने थोड़े में से थोड़ा दिया है, दिया तो उसने भी इतना ही और इसने भी इतना ही, लेकिन इसके 100 में से 10 देना ये 10वां हिस्सा हुआ, और उसका 1000 में से 10 देना ये 100वां हिस्सा, तो 10वां हिस्सा देने वाले का सवाब 100वां हिस्सा देने वाले के मुकाबले में ज्यादा होगा। तो हकीकत यह है कि इंसान को अपने ये ज़कात से हट कर मसला है कि इंसान को चाहिए कि अगर ये ज़कात फर्ज ना हो उसके बावजूद
ہمیں اللہ نے جو ہمیں تھوڑے میں تھوڑا دیا ہے اسی میں سے. بخاری شریف میں ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب ہمیں خرچ کرنے کا حکم دیتے تو ہمارے پاس مال نہیں ہوتا تھا تو ہم بازار میں جاتے تھے, ہم مالی کرتے تھے, سرکل لوگوں کا سامان اٹھاتے تھے اور ایک دکان سے دوسری دکان پہنچاتے تھے, اور جو ایک سا ہم کو جو ملتا یعنی 3.5 کلو یا ایک سا کھجور ملتی 3.5 کلو, فرمایا وہ لا کر کے اللہ کے راستے میں خرچ کر. ان پر زکات فرض نہیں تھی, وہ صاحب نصاب نہیں تھے, لیکن اس کے باوجود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بات پر عمل کیا کہ تھوڑے میں سے تھوڑا. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جہاں امیر زکات کے ذریعے سے حق تعالیٰ کی جنت کو حاصل کر رہا ہے وہاں غریب کو بھی اپنے تھوڑے پیسوں سے اللہ کی جنت کو حاصل کرنا چاہیے. آج ہمارا حال یہ ہو گیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو غریب بتا کر دوسروں سے سوال تو کر رہے ہیں لیکن اللہ کو نہیں دے رہے. جو آدمی اپنے بیٹے کو 100 روپے خرچ کرنے کو دے سکتا ہے کیا وہ اپنے رب کو 100 روپے نہیں دے سکتا؟ لیکن افسوس یہ ہے کہ میں میرے بیٹے کے لیے تو 100 روپے دوں گا لیکن اللہ کے لیے جب میرے پاس سوال ہوگا تو میں اپنی غربت کا اظہار کر دیتا ہوں کہ میں غریب ہوں, میرے پاس کچھ نہیں. میرے بھائی اور میری بہن, اگر مالدار ہیں تو اس صورت میں زکات ایک ایسا فریضہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر عائد کیا ہے, اس کو ادا کرنا چاہیے. اور اگر ہمارے پاس نصاب نہیں ہے, بقدرے نصاب مال نہیں ہے, وسعت نہیں ہے, تو جتنا ہو اسی میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے. انشاءاللہ تعالی مزید تفصیل کل کے بیان میں کریں گے. اس سلسلے میں اللہ جل شانہ ہم تمام کو اللہ کے دیے ہوئے مال کے اندر سے اللہ کے راستے میں خرچ کی توفیق عطا فرمائے. ہمارا نہیں ہے, ہم جب دنیا میں آئے تھے تو ہمارے بدن پر تو کپڑے بھی نہیں تھے, ہم تو بغیر کپڑوں کے آئے تھے, اور جب جائیں گے تو بھی یہی حال ہو, ہم تو کچھ بھی لے کر نہیں آئے تھے, بدن پر ایک پاؤ میٹر کا کپڑا بھی ہمارے بدن پر نہیں تھا, ہم تو ننگے دھڑنگے آئے تھے. کپڑے اس اللہ نے دیے, مال اس اللہ نے دیا, محبت ماں باپ کی اس اللہ نے دی, دکان اس اللہ نے دی. اگر وہ پیدائش کے موقع پر مجھے پاگل بنا دیتا, اپاہج بنا دیتا, معذور بنا دیتا, پولیا کر دیتا, چلنے پھرنے سے محتاج ہوتا میں, زبان میری نہ چلتی, میں بول نہیں پاتا, میں سن نہیں سکتا, تو آپ بتائیے کیا ہم کما سکتے تھے؟ نہیں. اسی لیے اللہ نے کہا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُ, ہم نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرو, یہ تمہارا نہیں ہے, ہمارا دیا ہوا ہے. اور ایک بندہ ساری استطاعت اور صلاحیت کمانے کی ہے اس میں, ساری صلاحیت اس میں, لیکن اللہ تعالیٰ دینے پر نہ آئے تو بڑے سے بڑا مول شروع کرنے کے باوجود اگر اللہ کی نظر نہیں ہے تو وہ نفع تو نہیں کرے گا, نقصان کرے گا, نتیجہ یہ ہوگا کہ خودکشیوں پر چلے جاتے ہیں. معلوم ہوتا ہے اللہ ہی دینے والا ہے, تو جب اسی کا دیا ہوا ہے اور اس کے اور وہ بھی کتنا مانگ رہا ہے, پورا نہیں, وہ کہہ رہا ہے تمہارا خرچ بات کرو, تمہارا قرض بات کرو, خرچ بات کرو, اور ان تمام کو بات کرنے کے بعد جو بچتا ہے اس کا 40% وہ بھی پورا نہیں مانگ رہا. انشاءاللہ کل کی مجلس میں ہم اس سلسلے میں گفتگو, آج بھی اللہ کے وہ بندے ہیں کچھ کہ جو اللہ کے راستے میں خوب خرچ کر خوب دیں. ہمارے ایک ملنے والے ہیں اس وقت سورت میں, جن کا نام الیاس, لوگ ان کو بھا کہتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ میمن زبان میں بھائی کو بھا کہتے ہیں, تو حقیقت یہ ہے کہ محبت اتنی ہے ان کی لوگوں کے دلوں میں کہ لوگ ان کو بھائی بھائی ہی کہتے ہیں. اس وقت ان کا حال یہ ہے کہ وہ قریباً 25,000 آدمیوں کو افطاری اور سحری کرا رہے ہیں. آپ انداز لگائیں کتنا بڑا کام تھا, کتنا بڑا, اور ابتدا اپنے گھر سے کی, اپنے گھر سے. ان کی بیٹیوں نے, ان کی بہوؤں نے, ان کے بیٹوں نے کہا کہ ہمارے پاس سونا ہے, کس کام کا اگر اس وقت اللہ کے راستے میں نہ دیتے. ابتدا اپنے گھر سے کی, اور جب کام کو شروع کیا غریبوں کے لیے, یتیموں کے لیے, بیواؤں کے لیے, معذوروں اور جن کو کھانا نہیں مل رہا تھا. دو دن قبل کا واقعہ ہے کہ ان کا ایک سورت کے قریب علاقے میں جانا ہوا,
तो कई फैमिली ऐसी है कि जिनके पास रोजे और सहरी के लिए कुछ नहीं था, खाने का निजाम किया, और उनके साथ उनके करीबन 60-70 नौजवान 18 घंटे तक मुसलसल इस गर्मी में रोजे की हालत में खाना पकवाना और लेकर के चलना और फिर हरेक के घर पे पहुंचाना। आप अंदाज लगाएं कि इतनी बड़ी तादाद के घर पर पहुंचाना, ये अल्लाह की रजा के अलावा क्या हो सकता है। अल्लाह की खुशनुदी मकसूद है, अल्लाह की रजा मकसूद है। अल्लाह जल्ल शान हो उनकी अताओं में और उनको जो जो लोग तआवुन कर रहे हैं, अल्लाह उनको बेहतरीन बदला अता फरमाए, उनको जजाए खैर दे। उनके साथ जो नौजवान लगे हुए हैं, अल्लाह उनकी कुर्बानियों को कबूल फरमाए, उनकी इस हरारत को बर्दाश्त करना और गर्मी को बर्दाश्त करना अल्लाह ताला कबूल फरमाए, अजर अजीम अता फरमाए। ये मैं इसलिए कह रहा हूं ताकि हमें भी शौक पैदा, हमें भी रगबत पैदा। हमारे बिल्ले वाले हाफिज जुबैर और उनके भाई मोहसिन मौलाना हबीब साहब के जरिए से कोई मामूली माल तकसीम नहीं किया, करीबन 1,00,000 कीटे तकसीम फरमाई जो करोड़ों की रकम में बन जाती, ताकि गरीबों का रमजान बेहतरीन गुजर जाए। और उसके अलावा बहुत सारे अहबाब ने इस आजिज के जरिए से या दूसरों के जरिए से, उलमा के जरिए से, असहाब खैर के जरिए से बहुत कुछ उम्मत में तकसीम किया। बहुत से लोग तो ये कह रहे हैं हमारा नाम भी तस्किरा भी ना हो, हम तआला जल्लशान हो तमाम ही खर्च करने वालों को अजर अजीम अता फरमाए, बेहतरीन बदला अता फरमाए। अल्लाह ने जिनको वसी दिल दिया है, ताला दिल शानहू की तरफ से जिनको वसाते जर्ब मिला, वो अपने माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं। अल्लाह दिल शानहू हम तमाम को अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए, और ताला दिल शानहू उसी का दिया हुआ माल है उसके रास्ते में लगाने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीइल करीम बिरहमतिका या अरहमर रहीमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन वअला आलिही वसहबिही अजमाईन। अल्लाहुम्मा सल्लि वसल्लम दाइमन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन नार। वफ़िक़ना लिमा तुहिब्बु वतर्ज़ा मिनल क़ौलि वल अमल। وجنبنا الفواحش والمعاصي والخطايا والزلل. اللهم عافنا واغفرنا واصلح لنا شأننا كلها. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے قصور و صدر و ظلم فرما، سیاہ کالیوں سے معافی عطا فرما. اے اللہ امت کا جو طبقہ تیرے راستے میں مال کو خرچ کر رہا ہے اسے قبول فرما. اے اللہ ان کو بہترین دنیا آخرت میں بدلہ عطا فرما، جزائے خیر عطا فرما. الہ العالمین ہر طرح کی پریشانیوں سے حفاظت فرما. اے اللہ تیرا ہی دیا ہوا ہے اللہ، سب کچھ تیرا ہے، تو نے عطا کیا ہے، ہم سب کو توفیق عطا فرما تیرے راستے میں خرچ کرنے کی. الہ العالمین آپ ہم سے راضی ہو جائیے، ہمارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر لیجیے، شرور فتن بلاؤں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. اللہ اس بلا کو، اس وبا کو دور فرما، مصائب کو ختم فرما، پریشانیوں کو دور فرما، مسلمانوں کی آبرو عزت کی حفاظت فرما. اللہ مسلمانوں کی آبرو عزت کی حفاظت فرما، اللہ پکڑ دکڑ سے حفاظت فرما، ہر طرح کے مکر و فریب سے، حاسدین کے حسد سے، مکاروں کے مکر سے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. الہ العالمین جتنے لوگوں نے ہاتھ پھیلائے ہیں اللہ سب کی ضرورتیں ہیں، سب کی ضرورتوں کو دست غیب سے پورا فرما، سب کے عطیات کو قبول فرما، عبادات کو قبول فرما، نماز روزوں کو قبول فرما، تراویح تلاوت کو قبول فرما. اے اللہ مبارک مہینہ برکتوں والا رحمتوں والا ہے، ہم سب کو عطا فرما. اے اللہ حلال روزی کھول دے اور حرام کے دروازوں کو ہم سب پر سے بند فرما دے. الہ العالمین جو بیمار ہے سب کو شفاء دائمہ مستمرہ عطا فرما، جو پریشان حال ہے سب کی پریشانیوں کو دور فرما. الہ العالمین جو مرحوم ہو چکے ہیں اللہ سب کی قبروں کو نور سے منور فرما، سب کے درجات کو بلند فرما، اعلی علیین میں بہترین جگہ عطا فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. وصلی اللہ علی نبی کریم برحمتہ.